الحمد لله الذي فضل العلم والعلماء وجعل التقوى معيار المقربين والفضلاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. وقال سبحانه تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري أو كما قال عليه الصلاة والسلام. من عبد المجيد من الجمعة کا ہے؟ پتہ نہیں. معزز و محترم علماء کرام، ماشاءاللہ بہت خوشی کی بات ہے کہ آپ حضرات نے علماء کرام کا جوڑ کیا، لیکن ہر جوڑ کے پیچھے ایک محنت ہے. میں محنت کے ساتھ، فکر کے ساتھ، مشورے کے ساتھ ہی جوڑ ہوا ہے، لیکن ایک مکمل تدبیر و ترتیب کے ساتھ جوڑ ہوتا ہے تو اس کی برکتیں ظاہر ہوتی ہیں. الحمدللہ آپ حضرات نے محنت بھی کی ہے، فکریں بھی کی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی فکروں و محنتوں کو قبول فرما رہے ہیں. لیکن یہ کبھی سال میں کبھی کبھی یہ علماء کو جمع کیا جاتا ہے، اور ہم سب کے سب ایک ہی مدرسے میں پڑھے ہوئے ہیں. ایک ہی مدرسے کا مطلب سارے کے سارے مدارس ایک ہی مدرسہ ہوتا ہے، اور ہم سب کے سب بائیو طالب علم ہیں. ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگان زندگی نمونہ ہمارے لیے ہیں. ہم اپنے عمل کے اعتبار سے بھی سب کے سب یکساں اور برابر ہیں. اس لیے علماء کے سامنے بیان نہیں ہوتا، بلکہ علماء آپس میں مذاکرہ کرتے ہیں. ہمارا مذاکرہ اس بات کا ہوتا ہے کہ بھئی کہنے والا اور سننے والا سب سے پہلے ذمہ داری کے محتاج ہیں، کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی ذمہ داری پر سب سے پہلے ہم اتر آئے. دنیا میں جتنے بھی انبیاء علیہ السلام آئے، انبیاء علیہ السلام کی دو ذمہ داریاں تھیں: مقام نبوت، مقام ہدایت. نبوت کے دو پہلو ہوتے ہیں، ایک مقام نبوت ہوتا ہے اور ایک مقام ہدایت ہوتا ہے. مقام نبوت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر نبی اپنا تعلق اللہ سے مضبوط رکھتے ہیں. ہر نبی، انبیاء علیہ السلام کا تعلق اللہ تعالیٰ سے بڑا مضبوط ہوتا ہے. نمبر دو، مقام ہدایت. ہر نبی کی یہ فکر ہوتی ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مبعوث کیا ہے قوم کے لیے، امت کے لیے، تو میں امت کی صلاحیتوں کو ٹھکانے پر لگاؤں. جیسے ہر نبی نے اپنی قوم کو دو باتیں فرمائی. ہر نبی نے اپنی قوم کے سامنے پہلے توحید کی دعوت دیا، قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. ہر نبی نے توحید کی دعوت دینے کے بعد اپنی قوم کے سامنے دو باتیں فرمائی: انی لکم ناصح امین، کہ میں تمہارے خیر خواہ ہوں اور امانت دار ہوں. خیر خواہ، نبی اپنی قوم کے لیے خیر خواہ ہوتے ہیں. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ نبی کی مثال اپنی امت میں راعی الغنم کی طرح ہے، جیسے بکریوں کا چرواہا. کہ بکریوں کا چرواہا بکریوں کی کتنی فکر کرتا ہے کہ جہاں بکریاں ہوتی ہے وہاں چرواہا ہوتا ہے، جہاں چرواہا ہوتا ہے وہاں بکریاں ہوتی ہیں، جہاں امت ہوگی وہاں نبی ہوگا، جہاں نبی ہوگا وہاں امت ہوگی. کہ نبی کا امت کے ساتھ بڑا اختلاط ہوتا ہے. یا قوم، اے میری قوم، یا کو محذوف کیا ہے، اے میری قوم، انی، آپ کو معلوم ہے تاکید سے کہا ہے، انی لکم رسول امین ناصح امین، میں آپ کے لیے خیر خواہ ہوں. ابلغکم رسالات ربی وانصح لکم، میں تمہارے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغامات کی تبلیغ کرتا ہوں اور میں آپ کے لیے خیر خواہ ہوں. نبی اپنی امت کے لیے خیر خواہ ہوتے ہیں، اور چونکہ دین جو پورا کا پورا اور خیر خائی کا نام ہے، الدین و النصیحہ، خیر خائی کے ساتھ جب کوئی بات کی جاتی ہے تو وہ بات دلوں پر اترتی ہے، مجمع وہ بات دلوں پر لیتا ہے. تو ہر نبی نے اپنی قوم کے ساتھ خیر خائی کا تذکرہ کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو بندے کی خیر خائی بہت پسند ہے. یہ چوٹی کا واقعہ ہم پڑھتے ہیں قرآن کریم میں، سورۃ الچوٹی، سورۃ النملہ، کہ چوٹی نے صرف کتنی فکر کی کہ سلیمان علیہ السلام کو تسلیم،
अपने तख्त को लेकर जब नीचे उतर रहे थे सुलेमान अलैहिस्सलाम, बड़ा तख्त था, बुदुबुहा शहरुन व रवाहुहा शहरुन, सुलेमान अलैहिस्सलाम जब तख्त को लेकर उठते थे तो एक महीने की मसाफत सुबह में तय होती थी और एक महीने की मसाफत शाम को तय होती थी। मुल्क शाम में नाश्ता करके निकलते थे और अफगानिस्तान के काबुल में दोपहर का खाना खाते थे और शाम को मुल्क शाम वापस लौटते थे। तो जब वो तख्त जब नीचे उतरना हुआ तो चींटियों ने देख लिया और अपनी सारी चींटियों को कहा कि अपने अपने दिलों में दाखिल हो जाओ। وقال النمل يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون, کہ سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر کہیں بے خبری میں تم کو کچل نہ ڈالے, کہ نبی تو کسی کو تکلیف نہیں دیتے, چوٹیوں کو بھی نبی تکلیف نہیں دیتے, لا يشعرون کہ انبیاء کو پتہ, کہ انبیاء تو عالم الغیب تو نہیں ہوتے, انبیاء کو پتہ بھی نہ ہو, اور کہ ہم تو کمزور مخلوق ہیں, چھوٹی مخلوق ہیں, تو کہیں بے خبری میں ان کے پیروں کے تلے ہم روندی نہ جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک چوٹی کا عمر اتنا پسند آیا کہ اللہ نے پوری سورت کا نام رکھا سورت الچوٹی, سورت النملہ۔ یہ پوری سورت کا نام اللہ نے ایک خیر خائی کی بنیاد پر رکھا ہے۔ لیکن سلیمان علیہ السلام تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی بھی تھے اور سلیمان علیہ السلام تو بادشاہ بھی تھے۔ پرندوں کی بولی سلیمان علیہ السلام کو سکھائی تھی, وعلمنا منطق الطیر واوتینا من کل شیء۔ پرندے کی بولی سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے سکھائی تھی, پرندوں کی بولی جانتے تھے, پرندوں کے اشارے جانتے تھے۔ تو چوٹی کے بعد سلیمان علیہ السلام سن گئے اور مسکرائے۔ فتبسم ضاحکا من قولہ, تبسم بھی ہے ضاحکا بھی ہے, مسکرائے اور مسکرانے کے بعد ہنس بھی پڑے اور اللہ سے دعا فرمائے فوراً اس نعمت پر, رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت پر شکریہ ادا کیا کہ اللہ تو نے مجھے پرندوں کی بولی سنائی اور میں پرندوں کی بولی سن بھی رہا ہوں, سمجھ بھی رہا ہوں۔ تو سلیمان علیہ السلام نے چوٹی کو یوں کہا کہ میں آج تیری بات پر بڑا خوش ہوا ہے کہ تو نے اپنی قوم کی خیر خائی کی, آپ تو میرے پاس مانگ, آپ تو جو مانگے گی تجھ کو مل جائے گا۔ تو چوٹی نے کہا سلیمان تو بھی مخلوق ہے, میں بھی مخلوق ہوں اور مخلوق مخلوق کے سامنے سوال نہیں کرتا, اگرچہ آپ بڑی مخلوق ہیں میں چھوٹی مخلوق ہوں۔ سلیمان علیہ السلام نے چوٹی کی بات سے بڑے تعجب کیا کہ چوٹی اللہ کی توحید کو کیسے بیان کرتی ہے۔ پھر اللہ کے نبی سلیمان نے کہا اللہ نے مجھے جو دیا ہے مجھے ان میں سے تو میرے پاس مانگ۔ تو کہ اللہ کے نبی سلیمان اگر آپ کو دینا ہی ہے تو مجھے صرف دو چیزیں دے دے جو میری ضرورت ہے, زدنی رزقاً و عمراً, میری روزی بڑھا دے میری عمر بڑھا دے, کہ میرا رزق بڑھ جاوے, میں صرف ایک گندم کا دانہ کھاتا ہوں تو میرا رزق بڑھ جاوے اور میری عمر بڑھ جاوے۔ سلیمان علیہ السلام چوٹی کی باتوں سے عاجز ہو گئے کہ تو میری بس کی بات نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو خیر خائی بہت پسند ہے۔ ابلغکم رسالات ربی وانصح لکم, اے میرے قوم میں آپ کے لیے خیر خواہ ہوں۔ لیکن خیر خائی نہ خیر خائی, اس ہمارے سید عمر خان صاحب مکی رحمہ فرمایا کرتے تھے کہ ساری خوشیاں اچھی نہیں ہوتی, کچھ غم بھی اچھے ہوتے ہیں اور وہ غم نبوت والا غم ہے۔ کہ علماء کرام جو ہے علماء کے بڑے فضائل ہیں, تو علماء کے جو فضائل یہ فضائل علم کی بنیاد پر ہے اور علم کی ذمہ داری کی بنیاد پر ہے۔ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند کرے گا آخرت میں۔ ایمان والوں میں تو اہل علم بھی آئے عوام بھی آئی, لیکن اللہ نے مستقل علماء کو الگ سے بیان کیا۔ علامہ انور شاہ کشمیری فرمایا کرتے تھے اس قرآن کریم کی آیت علماء کرام کے لیے فخر کی چیز ہے, اس میں اللہ نے علماء کے مقام کو بیان کیا ہے۔ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کے درجات کو بلند کرتے ہیں اور اہل علم کے درجات کو بلند کرتے ہیں۔ تو اہل علم کے درجات کو بلند کرنے کی بنیاد ایک تو علم ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں کہا جاننے والے نہ جاننے والے دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, تو یہ جو نفی کہ جاننے والے نہ جاننے والے دونوں برابر نہیں ہو سکتے, یا تو نفی جو استیوا کی جو نفی ہیں یا تو ذمہ داری کے اعتبار سے ہے یا تو درجے کے اعتبار سے ہے, یعنی جاننے والوں کا جو درجہ ہے وہ نہ جاننے والوں کا درجہ نہیں, اور جاننے والوں کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ نہ جاننے والوں کی ذمہ داری نہیں۔ یعنی اہل علم کی جو ذمہ داری علم کی بنیاد پر ملی ہے وہ ذمہ داری عوام کی نہیں ہے,
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں اپنے بندوں کو فرمانا چاہتے ہیں اہل علم کو کہ علماء کی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ ذمہ داریاں غیر عالم کی نہیں ہوتی, اور علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. علم کا بہت بڑا مقام اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں ہے. در مختار کے حاشیے میں ایک روایت نقل کی ہے, ایک بات نقل کی ہے, امام محمد حسن بن شیبانی بڑے علماء گزرے ہیں, ان کا انتقال ہوا تو انتقال کے وقت کسی نے پوچھا حضرت کیسا رہا, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے پوچھا کہ میں نے تم کو علم اس لیے دیا تھا محمد حسن کہ میں تم کو کبھی عذاب نہ دوں. علم اور حلم دینے کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ تم میرے مقبول بندے ہو, میں تم کو کبھی عذاب نہ دوں. تو علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی صفت ہے. علامہ انوشہ کشمیری جگہ پر لکھا ہے کہ علم کی صفت ہے تعلی. علم کی صفت کیا ہے؟ علم کی صفت ہے تعلی. تعلی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ علم میں کبر ہے. علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ میں توازن نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ میں کبر ہے. اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبر کو بہت بڑا گناہ کہا کہ میرے مخلوق توازن کرے, میری مخلوق تکبر نہ کرے. الکبریا ریداگی والعظمت ازاری, کہ تکبر تو میری چادر ہے اور عظمت تو میرا کپڑا ہے. فمن نازعتنی من غسیل ادخلته فی النار ولا ابالی, کہ جو بھی میری چادر کو کھینچے گا میں اس کو جہنم کے حوالے کروں گا, اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت تعلی ہے. اس کا ہاضمہ دعوت ہے. اس کا ہاضمہ کیا ہے؟ اس کا ہاضمہ دعوت ہے. یہ علم کو دعوت کی محنت کے ساتھ جوڑنا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے علوم اتارے, اللہ کے نبی نے سارے کے سارے علوم کو دعوت کی محنت کے ساتھ جوڑے. دعوت سے آپ نے سارے کے سارے علوم جوڑے. آپ پر یہ آیت نازل ہوئی, فعلم ان اللہ لا الہ الا هو العزیز الحکیم, فعلم ان اللہ لا الہ الا هو واستغفر لذنبک وللمؤمنین والمؤمنات. نبی جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. یہ توحید کا علم اللہ نے آسمان سے اتارا تو آپ نے امت کے سامنے توحید کی دعوت دی. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو جتنے علوم اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے, یہ سارے علوم کو آپ نے دعوت کے ساتھ جوڑا. علم میں سکون بھی ہے, علم میں حرکت بھی ہے. کہ سکون کے وقت میں سکون سے علم کو حاصل کرنا, علم میں جماؤ پیدا کرنا, اور علم میں حرکت پیدا کرنا. حرکت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بے طلبوں میں جا کر دین کی محنت کر کے ان کو طلب والا بنانا. اس لیے حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا ملفوظ ہے کہ علماء کی دو ذمہ داریاں ہیں. علماء کی دو ذمہ داری, ایک علماء کی ذمہ داری ہے کہ علماء جگہ جگہ پر مکاتب کھولیں اور مکاتب کھول کر علماء تیار کریں. آج مشرح ہر جگہ پر مکاتب ہیں, ہر جگہ پر بڑے بڑے جامعات, بڑے بڑے مدارس ہیں جس میں علماء تیار ہو رہے ہیں. یہ علماء کی ذمہ داری ہے علماء کو بنانا. الحمدللہ ہر سال میں بہت بڑی تعداد میں علماء کی جماعتیں مدارس سے فارغ ہو کر نکل رہی ہے. یہ علماء ہی کی محنت ہے. مکاتب سے بنیادی محنت چلتی ہے, بلکہ مکاتب میں پڑھانے والے علماء تو علماء ربانیین ہیں. علماء ربانیین جو تربیت کرنے والے علماء, اور علماء ربانیین کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں بہت بڑا مقام ہے. جو مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے زہروں میں عقائد کو بٹھاتے ہیں, اللہ کی محبت بٹھاتے ہیں, اللہ کا کلمہ سکھاتے ہیں, اللہ کے نبی کی زندگی پڑھاتے ہیں, یہ بہت بڑی محنت ہے. لیکن ہمارے پاس یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں. بہت بڑا مجمع جو ہوتا ہے کہ اچھا, یہ جو مدرسے میں جو بچے پڑھتے ہیں نا مکتب کے, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن بڑے بڑے مدارس میں جو بچے پڑھتے ہیں وہی لوگوں کے بچے آتے ہیں جن کے والدین کا مزاج دین کا ہے, اور جن کے والدین کا مزاج دین کا نہیں ہوتا وہ اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے. اور ان کے والدین کا جو مزاج جو دین کا بنا ہے نا, وہ دعوت کی برکت سے بنا ہے. ان کے پاس بار بار ملاقاتیں ہوئی, اللہ کی بڑائی سنی, تو ان کو احساس ہوا چلو ہماری عمر تو پوری ہو چکی لیکن ہم اپنے بچوں کو حافظ و قرآن بناوے, اپنے بچوں کو عالم دین بناوے, اپنے بچوں کو مفتیان کرام بناوے. یہ ویروچن نگر کا جو علاقہ ہے ماشاءاللہ آپ جانتے ہیں, یہ علاقہ اس کا شروع کا زمانے جاہلیت کا علاقہ تھا. اے بسر میں وہ سارے کے سارے صفات یہاں موجود تھے جو پہلے زمانے میں تھے. اتنا تھا کہ وہ لڑکیوں کو زندہ درگور نہیں کیا کرتے تھے, باقی ساری کی ساری چیزیں موجود تھیں. دعوت کی بڑی مبارک محنت مولانا عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ پاک ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے, قاضی عبد الغفار صاحب رحمۃ اللہ علیہ, یہ ہمارے اسلاف اور ہمارے اقابر نے یہاں بہت بڑی توجہات ڈالی, یہاں کے لوگوں نے بڑی قدر کی, بڑی جماعتوں کا کام ہوا. الحمدللہ آپ جو آج بھی جو فضائل فضا جو فضا آپ کو دکھ رہی ہے, نورانی فضا کہ مساجد میں مسجد جماعتیں قائم ہیں, جماعت اللہ کے راستے میں چار مہینوں کی چلی کی نکل لگی ہیں,
मनकुसा हो रहा है, लोगों में खिलाने का मिजाज बन रहा है, बड़े बड़े इस्तेमाल हमारे हल्के में हो रहे हैं, ये हमारे असलाम की, हमारे बुजुर्गों की बेहद कुर्बानियाँ हैं। उन्होंने बड़ी गालियाँ खाई है। शुरू में तो इस्तिदबार का ज़माना था, अभी तो ज़माना इस्तकबाल का है। आते ही चाय मिल जाती है, आते ही खाना मिल जाता है, आते ही पक्की पक्की मस्जिदें मिल जाती हैं, सोने के बिस्तर मिल जाते हैं। वो ज़माना इस्तिदबार का ज़माना था, कोई पूछने वाला नहीं था, कोई खिलाने वाला नहीं था, बल्कि मजमे को खिला खिला कर उनके सामने दीन की मोटी मोटी बातें करते थे। ये इसी का माहौल है। और आज जो माशरा बिगड़ा हुआ है, माशरा जो बिगड़ा हुआ है, वो जितनी बुराइयाँ जन्म ले रही हैं, हजरत मौलाना उमर साहब पालनपुर फरमा करते थे, ये हमारी बेफिक्री का नतीजा है। जितनी खैर है ये हमारे बुजुर्गों की मेहनतों का समरा है, और जितना बिगाड़ है हर एक इंसान ये समझे कि मेरी बेफिक्री है। इसलिए कि हमारी फिक्र जो है, फिक्र हमारी जो फिक्र है वो अपनी जगह पर बहुत सही है, लेकिन ये जितना भी हो रहा है ये हमारी ही कमज़ोरी हम कहेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम इतने बड़े नबी कि जब ताइफ में आपको पत्थर पड़े हैं और 10 मील तक अल्लाह के नबी को दौड़ाया है और आपकी जूतियाँ मुबारक खून से तरबतर हो गई हैं और आप बेहोश हो चुके थे, ज़ियाद इब्ने हारिसा ने अपने कंधे पर नबूवत के बोझ को उठाया है और आपने दुश्मन के बाप में पना लेने पर मजबूर हो गए, इसी वक्त जब अल्लाह के सामने दुआ की है तो आपने ये दुआ फरमाई है, اللهم إني أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وخوالي على الناس يا أرحم الراحمين। ये अल्लाह में तो अपनी कमज़ोरी की शिकायत करता हूँ, अपनी तदबीर की कमी की शिकायत करता हूँ कि मैं दीन की बात को सही समझा न सका। एक बार हम पटना में अल्लाह के रास्ते में अरब की जमात में चल रहे थे, तो एक मदीना मुनव्वरा के एक आलिम दीन अरब हमारे साथ जमात में थे। असर की नमाज के बाद गश में निकले, गश में तो अरब मुतकल्लिम में थे, मैं तर्जमा करता था। तो अमूमी गश्त में होती है तरबियत, इस्लाह चाहती है अमूमियत, नफ्स चाहता है खसूसियत। इस्लाह क्या चाहती है? इस्लाह क्या चाहती है? अमूमियत। हर नबी ने अमूमी गश्त की है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का सफ़र मिस्र से मदीन पैदल हुआ है, अल्लाह के नबी का सफ़र मक्कतुल मुकर्रमा से ताइफ का 99 किलोमीटर अभी है। उस ज़माने में सड़कें और रोड नहीं थे, बहुत लंबा सफ़र आपने ताइफ से आपने किया है, ताइफ का या आपने पैदल किया है, ज़ियाद इब्ने हारिसा के साथ किया है। तो उमूमियत चाहती है इस्लाह, उमूमियत चाहती है, और नफ्स चाहता है खसूसियत। हर नबी ने अपनी ज़िंदगी उमूमियत के साथ गुजारी, और उमूमियत इसी वक्त ज़िंदगी में आती है जबकि उलमा का रब का आवाम के साथ हो। वैल कौल मूसा लिक़ौम ही या कौम लिमन तुदूननी वक़द तअलमून अन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम। अरे मूसा अलैहिस्सलाम फरमा, मेरी कौम तुम मुझे तकलीफ क्यों पहुँचाते हो हालांकि तुम जानते हो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम बड़े नबी हैं। कुरान करीम के 28 पारों में मूसा अलैहिस्सलाम का तस्कीरा है, उज़ुल अज़्म पैगंबर है। और मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से फरमाते, मेरी कौम तुम मुझे तकलीफ क्यों पहुँचाते हो, वक़द तअलमून अन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, हालांकि तुम जानते हो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। कि हर नबी का अपनी कौम के साथ बड़ा रब्त होता था, और नबी मेहनत करके नबी की ज़बान पर एक ही जुमला था, अल्लाह अस्सलुकुम अलैहि अजरा, मैं तुमसे कोई पगार नहीं मांगता, मैं तुमसे कोई थैंक यू और शुक्रिया का जुमला सुनना नहीं चाहता, कोई मुआवजा नहीं, इन अजरी इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरी मेहनत का, मेरे सब्र का बदला रब्बुल आलमीन मुझे आखिरत में देगा। कि हमारे उलमाए किराम, हमारे मुदर्रिसीन जो छोटे छोटे देहातों में यहाँ पढ़ाते हैं कम तनख्वाहों में, ये तो आप हज़रात ही जानते हैं घर की क्या पोजिशन है, घर का गुजरान कैसे होता है, और किन हालात में आप लोग अल्लाह के रास्ते में चलते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की इसका बदला आखिरत में देगा, इतना देगा कि हम कभी तसव्वुर नहीं कर सकते। बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने दुआ की है कि अल्लाह आले मोहम्मद को खुद बतौर बकदरे किफा पता फरमा। अल्लाहुम्मा जाल रिज़्क आले मोहम्मद कूता, कूता का तर्जमा होता है बकदरे कफा, जिंदगी ज़रूरत की पूरी हो जाए। और हज़रत शेख ने अपनी किताब में लिखा है, आप बीते में लिखा है, आले मोहम्मद से अहले इल्म की जमात मुराद है, अहले इल्म की जमात मुराद है कि उलमा की, उलमाए किराम की जमात को बकदर कफा रोजी अता फरमा, ताकि मेरे उलमा दीन की मेहनत में लगे रहे। अल्लाह ने जिन अंबिया अलैहिस्सलाम को जो माल दिया है, ये माल भी बतौर मौजिज़े के दिया है। माल का आना भी इम्तिहान है, नेमत का आना भी इम्तिहान है। जिस तरह अंबिया अल्लाह तबारक व ताला की आजमाइश से डरते थे, इस तरह अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व ताला की नेमतों से भी डरते थे। नेमत से भी आदमी को डरना चाहिए,
अल्लाह की दी हुई नियामत से भी आदमी को डरना चाहिए कि कहीं कोई ऐसा गुना न हो जाए कि नियामत सलब हो जाए। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ये दुआ हमेशा मांगा करते थे, मुझे और आपको मांगनी चाहिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़वाल निअमतिक व तहव्वुल आफियतिक व फुजाअत निक़मतिक व जमीअ सख़तिक। ये दुआ हर एक इंसान को मांगनी चाहिए, ये अल्लाह नियामत के सलब होने से मैं पना मांगता हूँ, और नियामत जो सलब होती है वो नियामत की नाशुक्री से होती है या नियामत के गलत इस्तेमाल से होती है। अल्लाह ने हमें बहुत बड़ी नियामत इल्म की दी है, इल्म से बड़ी कोई नियामत नहीं। इस फजाइल कुरान में हजरत शेख ने लिखा है कि आदमी को अल्लाह ने कुरान करीम की, ये रिवायत मुरसल है, मुरसल, जिस आदमी को अल्लाह ने कुरान करीम की नियामत दी हो, कुरान करीम का हाफिज़ हो या हामिल कुरान हो, हाफिज़ तो नहीं होता क्यों, कुरान करीम को जानने वाला हो, कुरान करीम की खिदमत करने वाला हो, अगर उसके मुकाबले में अगर किसी इंसान को और चीज़ दुनिया की ज़्यादा दी और उसने इस नियामत को कम समझा, उससे अल्लाह ताला की नियामत की बड़ी लापदरी की। हमारे पास वहु खैरु मिम्मा यजमऊन, हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी बड़ी नियामतें हैं। ज़िंदगी बहुत कम है, पर मौत के बाद अल्लाह ताला बहुत बड़ा बदला देने वाला है। सबसे बड़ी नियामत जो उलमा अम्बिया के वारिस है, उलमा अम्बिया के वारिस है, इससे बड़ी नियामत क्या हो सकती है। और वरासत में अल्लाह के नबी के पास तो कुछ था नहीं, अल्लाह के नबी के पास तो तोशा भी नहीं था, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम सफ़र में हैं और एक सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर साथ में हैं, बड़े सहाबी हज़रत उमर के बेटे, और आपको इतनी भूख लगी, भूख एक खजूर के दरख्त के नीचे खजूरें पड़ी थी, तो आपने पड़ी हुई खजूरों को आपने पकड़ा और खाना शुरू किया कि इब्ने उमर तू भी खा, तो अल्लाह अस्तगी या रसूल अल्लाह मुझे तो भूख नहीं है, तो आपने कहा बल अन अस्तगी हाज़ी राज तो सुबह मा दुख्तु, का मुझे तो बड़ी भूख है, आज चौथे दिन की सुबह है तेरे नबी के पेट में एक खजूर का दाना भी पेट में नहीं गया। तो नबूवत की मीरास माल तो नहीं होता, नबूवत की मीरास तो फाके होते हैं, और अल्लाह के नबी तो इमामुल अंबिया है, इमामुल अंबिया, आप तो उलमा के इमाम, उलमा के सरदार। जिस वक्त आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल को देखा ना असली हालत में, आपने जिब्राइल को दो बार असली हालत में देखा है, एक मियादाज के मौके पर आपने देखा और एक आपने शुरू शुरू में जो वही उतरी इकरा इकरा गारे हिरा में जिब्राइल को असली हालत में देखा। इतनी बड़ी मखलूक, इतनी बड़ी मखलूक कि अर्श, अर्श पर उनका सर है, ज़मीन पर उनके पैर हैं, और एक पर मशरिक में एक पर मगरिब में, इतना बड़ा फरिश्ता जिब्राइल है। तो हुजूर घबरा गए, नबी का घबरा जाना ये नबूवत के खिलाफ नहीं है, ये तबीयत है, फितरत है। जब जब मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा मूसा असा डालो, तो बहुत बड़ा अजदहा बन गया, क्या बन गया, बहुत बड़ा, और मूसा तो भागे अजदहे को देखकर, ऐसे भागे के पीछे देखा ही नहीं है कुरान में, मूसा अलैहिस्सलाम तो दौड़े पीछे देखा ही नहीं, इतनी तेजी के साथ दौड़े कि पीछे देखते हैं तो रफ्तार कम हो जाती। फऊ जसफी नफसी की खीफत मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में अजदहे का डर पैदा हो गया, यह अजदहे का डर पैदा होना है नबूवत के मनसब के खिलाफ नहीं है। क्या कह रहा था अल्लाह के नबी, जब अल्लाह के नबी जिब्राइल को असली हालत में देखा तो आप घबरा कर घर पर आए, घर पर आने के बाद आपकी कैफियत बदली हुई थी, और मशहूर जो रिवायत बुखारी शरीफ की है, अपनी बीवी खदीजा को फरमाया दस्सी रूनी, मुझे चादर उड़ाओ, मुझे डर लग रहा है। तो खदीजा ने चादर उड़ाई, चादर, और अमा ने लिखा है, हकीम अख्तर साहब ने लिखा है कि टेंशन की हालत में चादर को ओढ़ कर सोना सुन्नत है, गम की हालत में चादर को ओढ़ कर सोना, इससे हुमूम और गुमूम हल्के हो जाते हैं। मेरे नबी पर बहुत टेंशन था, सबसे टेंशन तो उलमा पर होता है, इस पर होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को बहुत बुखार है, उसे खुद ही फरमाते हैं जो हुजूर को मिलने गया, आप चादर ओढ़ कर सोए हुए थे, आपको इतना तेज़ बुखार था कि आपकी चादर भी गर्म थी। मैंने कहा अल्लाह के नबी आप इतना बुखार है, आपने कहा जितना बुखार है इतना अजर भी है, जितना बुखार है उतना। तो कहा सबसे ज़्यादा अम्बिया अलैहिस्सलाम को सताया जाता है, अशद्दुन्नासि बलाअ अल-अम्बिया, सबसे ज़्यादा अम्बिया अलैहिस्सलाम को सताया जाता है, फिर उलमा, थुम्म अस्सालिहून, फिर नेक लोगों को आजमाया जाता है, नेक लोगों को। जब ऐसे अल्लाह के नबी ने जिब्रील को उसकी हालत में देखा तो घबरा गए, तो खदीजा ने अल्लाह के नबी को तसल्ली दी, और तसल्ली के बाद कहा वल्लाह की लाज उसी का अबदा, अल्लाह की कसम कभी अल्लाह आपको रुसवा नहीं करेगा। फिर आपकी खूबियाँ बयान की,
انک لتقسم الرحیم وتقسم المعدوم وتعین علی نوائب الحق, یہ ساری باتیں بیان کی کہ آپ نے اخلاق ہے, آپ تو لوگوں کو جوڑنے والے ہیں, غریبوں پر رحم کرنے والے ہیں, لیکن آپ سو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ابن کثیر میں لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو نبی کا سونا پسند نہیں آیا. اللہ نے کلام اللہ کے نمبر 2 کی آیت نازل فرمائی, یا ایھا المدثر, اے چادر کو اوڑھنے والے نبی, قم فانذر وربک فکبر, نبی کھڑے ہو جاؤ اور کھڑے ہوتے ہی میرے بندوں کو جہنم کے عذاب سے ڈراؤ. یہ فہم تعقیب مال وصل کے لیے ہے, کھڑے ہوتے ہی آپ کی ذمہ داری ہے محنت کرنا میرے بندوں پر, آپ کی امت کو صحیح راستہ پر لانا, وربک فکبر, اللہ کی بڑائی کو بیان کرنا. جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ نے چادر کو پھینک دیا اور یوں کہا, یا خدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم, یا خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے, آج سے میرے آرام کے دن چلے. یہ اپنی ذمہ داری بتائی, الخدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم, میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے, آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے. ان قطع ایام النوم والراحة, آج سے میرے سونے کے دن بھی چلے گئے اور آج سے میرے آرام کے دن بھی چلے گئے. پھر اللہ کے نبی رو پڑے. یہ رونا کس بنیاد پر تھا؟ کہا خدیجہ اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنایا ہے, مطلب جتنا بڑا نبی اتنی بڑی ذمہ داری, جتنا بڑا عالم اتنی بڑی ذمہ داری, جتنا بڑا منصب اتنی بڑی ذمہ داری. فضائل کے ساتھ ذمہ داریاں ہیں, ذمہ داریوں کے ساتھ فضائل ہیں. فضیلت ملتی ہے, فضیلت اس ذمہ داری کی بنیاد پر ملتی ہے. فراغت کے وقت جو امامہ پہنایا جاتا ہے وہ ذمہ داریوں کا بوجھ ہوتا ہے, ذمہ داریوں کا بوجھ. اب آپ کو امت میں گھس کے کام کرنا ہے. ذمہ داری, اور انسان ذمہ داری کی بنیاد پر نہیں تھکتا بلکہ ذمہ داری کے احساس پر تھکتا ہے کہ میں ذمہ داری کو پورا کر سکوں گا, پورا نہیں کر سکوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ بیٹھے ہوئے ہیں, سارے صحابہ کا مجمع ہے, آپ نے یہ تقاضا دیا. اس میں اہل علم صحابہ تھے, اہل فتاوی بھی تھے. اس میں ایک صحابی ہے محمد ابن مسلمہ, یہ بڑے صحابہ تھے, بڑے سمجھ بوجھ والے تھے. انہوں نے تقاضا لے لیا, تقاضا لے لیا کہ میں تقاضا میں پورا کروں گا, جذبات میں نہیں لیا. دیکھو بھائی, ہمارا کام جذبات کا نہیں, ہمارا کام طریقے کا ہے. ہمارے جذبات کا دین معتبر نہیں بلکہ طریقے کا دین معتبر ہے. وہ سلجھے ہوئے صحابی تھے محمد بن مسلمہ, تقاضے کو لے لیا. اب گھر پر جانے کے بعد, تقاضے کو لینے کے بعد احساس ہوا, ذمہ داری کی بنیاد پر نہیں تھکتا, ذمہ داری کا احساس پر انسان تھک جاتا ہے. ارے مولوی صاحب کا جب انتقال ہوا نا تو آپ کا 30 کلو وزن ہو چکا تھا, ذمہ داری کے احساس کی بنیاد پر. اللہ یہ کام دنیا میں چلا دے. اس لیے جب آپ کا انتقال کا وقت قریب تھا, مرض الوفات کے وفات میں تھے نا, تو بہت بڑے دو عالم نوجوان حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, یہ دونوں بڑے بڑے اکابر مرکز پر ملنے کے لیے آئے. اور ملنے کے بعد حضرت مولانا صاحب کے پاس بیٹھے, حضرت مولانا صاحب نے فرمایا, پوچھا حضرت طبیعت کیسی ہے؟ تو میں نے کو کہا تو قریب ہو جاؤ, اور کہا نے فرمایا میں تمہارا ہی ستایا ہوا. کیا فرمایا؟ میں تمہارا ہی ستایا ہوا ہوں. مطلب یہ تھا کہ یہ کام علماء سنبھال لے, یہ کام علماء سنبھالے, مجھے اس کا بوجھ ہے. اگر اس کام کو علماء نے نہ سنبھالا تو یہ کام ایک فرقے کی شکل کو اختیار کر دے گا. علماء کے پاس بڑی نعمت ہے, علم, قرآن و حدیث کا علم ہوتا ہے, اور دعوت کا کام قرآن و حدیث سے مستنبط کیا ہوا ہے. تبلیغ تو منصوص ہے, طریقے تبلیغ جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ بزرگوں پر الہام کرتا ہے, وقت کی نزاکت کو دیکھ کر طریقے بدلتے ہیں. تو یہ کام اگر علماء سنبھالیں گے انشاءاللہ تو کام صحیح راہ پر چل پڑے گا. تو آپ نے فرمایا, خدیجہ اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنایا ہے, قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. لیکن چاروں طرف سنم سنم کا ماحول ہے. سنم, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنے معاشرے میں سب سے پہلے آپ صدیق و نبی بن کر ابھرے, نبوت بعد میں ملی. آپ کی ذات بالکل اتنی پاکیزہ تھی کہ اپنے معاشرے میں صادق الامین بن کر آپ کی جوانی امت کے سامنے آئی, پھر آپ کو نبوت ملی. 40 سال میں آپ کو نبوت ملی ہے, اور نبوت ملتے ہی آپ اکیلے تھے اللہ کی توحید کو ماننے والے, باقی کفر تھا چاروں طرف. تو چاروں طرف سنم سنم کا ماحول ہے. سنم کے ماحول میں سمجھ کی بات کو کون سنے گا؟ سمجھ کی بات کو کون سنے گا؟ یہ آپ کو احساس ہوا. تو خدیجہ نے کہا, یا رسول اللہ, اے میرے پیارے شوہر, آپ گھبرائے نہیں. انت اول من تدعو انا اول من استجیب, آپ دعوت دینے میں پہل کرے, میں لبیک کہنے میں پہل کروں. سب سے پہلی بات حضرت خدیجہ نے حضور کی مانی, اور آپ کو پتہ بھی ہے کہ خدیجہ مکہ کی مالدار ترین تاجرہ عورت تھی.
एक किताब है अलवाकिदी की, इसमें लिखा है इतनी बड़ी ताजिरा औरत थी कि मदीना मक्कतुल मुकर्रमा के बड़े बड़े टॉप ताजिर जो सहाबा थे इनसे मान लेते थे। इतनी 40 साल की बुढ़िया थी, बल्कि अल्लाह के नबी की निकाह के बाद आपने 25 साल की उम्र में निकाह फरमाया है। तो खदीजा ने कहा अल्लाह के नबी आप दावत देने में शुरू करें, मैं लंबे कहने में कबूल करें, मैं पहल करूँगी। अल्लाह के नबी के हाथ पर बैत फरमा दी, आपको मैं साथ दूंगी। रिवायत में है कि एक दिन चश्मे फलक ने वो दिन देखा कि आप घर पर पहुंचे, तो घर में रोने की आवाज़ आ रही है। पूछा खदीजा घर में कौन रोता है? अल्लाह के नबी आपके घर में फाका मेहमान बन के आ चुका है, मेरा सारा का सारा माल आपके दिल पर ख़त्म हो चुका है और आपकी बेटी हमारे भूख के घरों में रो रही है। ये अल्लाह के नबी के घर जो जिसको हम इमाम मानते हैं, पूरी दुनिया के इमाम इमामुल अंबिया है, कि उनको अल्लाह के दीन की दावत देने में इतनी बड़ी जिम्मेदारी और घर की हालत है। अल्लाह तबारक व तआला नबियों को नबियों के मुताबिक आजमाता है, नबियों को नबियों के मुताबिक आजमाता है। अल्लाह पाक हमें कभी इतना नहीं आजमाएगा। आप घर पर नहीं गए, इसीलिए सफा पहाड़ी पर पहुंचे और जिब्रील की मुलाकात हुई सफा पहाड़ी पर। बल्कि या जिब्रील वल्लज़ी नफ्सु बियदिही मुहम्मदिन मा अमसालु अहलि मुहम्मदिन कफ्फतुन अम्मा शईरिन, उस ज़ात की कसम जिब्रील जिसके कब्ज़े मुहम्मद अरबी की जान है, आज मेरी बच्चियाँ मेरे घर पर मौजूद है लेकिन मेरे पास मुट्ठी जो भी खिलाने के रहती। फिर अल्लाह ने कहा, अचानक आवाज़ आई, आपने कहा नबी आप चाहे तो आपको हुकूमत दूँ या आपको नबूवत दूँ? आपने कहा मुझे नबूवत दो। आपने फरमाया था कि आप चाहे तो मैं आपको हुकूमत दे दूँ। आपने कहा नहीं नहीं, मुझे इस तरीके पर खाऊंगा जिस तरह गुलाम खाना खाता है। आपने अपनी ज़िंदगी को बड़ी सादगी के साथ गुजारी, बड़ी सादगी के साथ गुजारी। तो हम नमूना जब अल्लाह के नबी को बनाएंगे ना, तो हम पर जितने हमारी तनख्वाहों में कमी, हमारे ऐश वगैरह की जो कमी है ना, कमी, इस कमी का कभी मुझे और आपको एहसास नहीं होगा। कि नमूना हम हुजूर को बनाया है और अल्लाह के नबी की ज़िंदगी हमारे सामने है। आपने अपने घरानों की ज़िंदगी भी आपने बिल्कुल सादा बनाई और देखो सादगी सादगी। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने जब इमामुल उलमा हज़रत मुआज़ बिन जबल को आपने यमन भेजा है, आपने बहुत सारी बातें फरमाई, उठने पर बैठ कर आपने बहुत सारी बातें फरमाई, रवानगी में एक बात फरमाई, मुआज़ इय्याका वत्तनअम फ़इन्न इबादल्लाहि लैसु बिलमुतनअमीन। ये मुआज़ अपने आप को ऐश परस्ती से बचाना, अल्लाह के नेक बंदे ऐश परस्ती को पसंद नहीं करते। मदीने के मुफ्ती थे, मेरे नबी ने कहा अअलमुहुम बिलहलाल वलहराम मुआज़ बिन जबल, मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा हलाल और हराम को जानने वाले मुआज़ बिन जबल है। और आपने एक ही सहाबी को फरमाया कि जुमला वल्लाहि इन्नी लुहिब्बुका या मुआज़, अल्लाह की कसम मुआज़ मैं आपसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ। लेकिन ज़िंदगी सादा गुजारी, बहुत खामोश उनकी सीरत पड़ेगी। इतने खामोशी के साथ बैठते थे कि सहाबा उनके बोलने के इंतज़ार में होते थे कि मुआज़ बिन जबल कुछ बोले। और जैसे वो बोलते थे, बड़े बड़े सहाबा उनकी बात को सुनने के लिए मुतवज्जे हो जाया करते थे। शायद कम बोलने वाले के लोग ज़्यादा भी सुनते हैं। बड़े सिफात वाले सहाबी गुजरे हैं और जन्नत में उलमा का झंडा भी मुआज़ बिन जबल के हाथ में होगा। इसलिए मेरे भाई हमारी सबकी ज़िम्मेदारी है कि हम किस ज़िम्मेदारी को समझें। तो पहली ज़िम्मेदारी उलमा की बताई कि उलमा की ज़िम्मेदारी उलमा बनाना, ये मदारी से मकातिब है। नंबर दो, उलमा की ज़िम्मेदारी को उलमा तबक़ात का दीन दे, तबक़ात का दीन। हम जहाँ नमाज़ पढ़ाते हैं, हम जहाँ नमाज़ पढ़ते हैं, मदरसे में रहते हैं, मस्जिद में रहते हैं, हम अपने मस्जिद के अतराफ़ को पूरा का पूरा खंगालें कि मेरे मस्जिद के अतराफ़ में 200 मकान 300 मकान हैं, तो वहाँ मुसलमानों की हालत क्या है, उनका पेशा क्या है, उनकी तिजारत क्या है। अगर उनकी ज़राअत है, खेती बाड़ी है, तो मैं उनको खेती बाड़ी का दीन दूँ। उनकी तिजारत है, उनको तिजारत के लाइन का दीन दूँ, तबकात का दीन। लेकिन तबकात का दीन वो इस वक्त कबूल करेंगे जबकि उनके दिल में तलब आएगी। इसे बेतलबों के पास हमें जाना पड़ेगा, उनमें तलब को। नबी अपनी कौम के पास जाते थे, उनके सामने घंटों घंटों बात करके उनके दिल में दीन की तलब पैदा करते थे। देखा हमारे इल्म में सुकून भी है, इल्म में हरकत भी है, इल्म में सुकून भी, इल्म में हरकत भी है, नमाज में सुकून भी है, नमाज में हरकत भी है। तो जहाँ सुकून का मौका हो वहाँ जमाव पैदा करें, हरकत का मौका हो वहाँ हरकत पैदा करें। हरकत पैदा करके घर घर जाकर उनकी मुलाकात करना और मुलाकात करके उनके दिल में दीन की तलब पैदा करना, ये तो जुमा के बयान हैं। और इस तरीके पर बयान के ज़रिए, मेहनत के ज़रिए, लेकिन जुमा के बयान में वही मजमा होता है जिनके दिल में दीन की तलब होती है। मैंने अक्सर आपने देखा होगा खुतबा होता है तब जाकर, बल्कि चालू खुतबे में और बाद खुतबे के बाद मजमा आता है, जिनके दिलों में दिन की तलब नहीं होती।
तो तबका का इलम इस वक्त हम देंगे जबकि उनके दिल में तलब होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम मौका महज दिन दिया करते थे। आप सहाबा के साथ सफर में हैं, सहाबा के साथ, और आपने देखा ना कि सुलह हुदैबिया की रात में जब उमरा का मक्का वालों ने इनकार कर दिया, तो सुलह हुदैबिया की रात में आप वहाँ सो गए तो रात को बारिश हुई। आपने फजर की नमाज के बाद आपने सहाबा के साथ तकरीर फरमाई कि रात को क्या हुआ था कि बारिश हुई, तो आपने फरमाया आज कुछ लोग ईमान से मुर्तद हो गए और कुछ लोगों का ईमान मजबूत हो गया। सहाबा ने पूछा अल्लाह का नबी क्या है, कि बहुत से लोग यूँ कहते हैं कि बारिश जो होती है बारिश जो फूला सितारे की वजह से होती है। तो जिन लोगों ने कहा कि फूला सितारे की वजह से बारिश हुई है उनका ईमान तो चला गया, और जिन लोगों ने कहा बारिश अल्लाह के हुक्म के मोहताज है, अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह ने भेजी है, उनका ईमान मजबूत बन गया। ये उस जमाने का अकीदा ये था कि किसी सितारे की वजह से बारिश होती थी। तो आपने मौका महल से अकायद की इशरा फरमाई। मौका महल से हम हमारे चारों तरफ के माहौल को देखते हैं कि हमारे मस्जिद के अतराफ का माहौल में क्या क्या चलता है। जैसे आपने मुआद बिन जबल और अबू मूसा अशअरी को आपने यमन भेजा। मुआद बिन जबल तो असल मक्का मदनी सहाबी है, अबू मूसा अशअरी इसालतन मदनी है, यमनी थे और यमन से हिजरत करके मदीना आए, और आपने दोनों को आपने भेजा वापस यमन। आपने मुआद बिन जबल को तईस के इलाके में भेजा, तईस और इस तरह का हजर अमोस के इलाके में, और आपने अबू मूसा अशअरी को सना मारिक बीजे की तरफ भेजा। तो आपने दोनों के सामने बात फरमाई यस्सिरा, क्या फरमाया यस्सिरा वला तुअस्सिरा, आप जाते हो लेकिन आप दावत पेश करने में आसानी का रुख इख्तियार करना। जितनी आसानी वाला दीन उनके सामने आवे ना, आसानी वाला दीन कि वो दीन को कबूल कर ले, इस तरह उनके सामने बात करना, दीन को मुश्किल बनाकर पेश मत करना। फिर आप दूसरी बात फरमाई बशिरा वला तुनफिरा, उनको बशारतें सुनाना, नफरत मत दिलाना। नफरत ऐसी बात मत करना कि लोग ये समझे कि दीन पर चलना मेरे लिए मुश्किल है, आसान बना के दीन को पेश करना। तो इसी वक्त फौरन अबू मूसा अशअरी सवाल के अल्लाह के नबी मैं चूंकि यमनी हूँ और तो यमन में आप हमें भेज रहे हैं, तो मेरे यमन में हमारे इलाके में देखा कि वहाँ के लोग जौ और खजूर की शराब पीते हैं, इसके बारे में मसला क्या है। देखो हुजूर से तालीम दे रहे हैं, क्योंकि मुझे वहाँ जाना पड़ेगा, मुझे वहाँ काम करने जाना है, तो ये मसला मुझे वहाँ दरपेश आएगा। तो आपने फौरन का कुल मुस्कर हराम हो, हर नशा वर्जित हराम है। अभी अब छारोड़ी के विरोचन नगर के देल्ला के चेखला में बीमारी नहीं थी, अब वहाँ भी बीमारी पैदा हो गई। खेतों में रातों को ईशा के नमाज के बाद 10 की टोली यहाँ, 10 की टोली, दो दो की टोली, और जिस तरीके पर नशा आवर चीज़ें मुख्तलिफ किस्म की बढ़ रही है आप सबको पता है। अब उस लाइन का दीन उनको कैसे समझाना। अब उनको जमातें भेज देते, जमातें भेजने के बाद जमात से वापस आने के बाद फिर वही कि वही हालत है। तो मैं किस तरीके पर मेहनत करूँ, एक तो रोना अल्लाह के सामने है, मैं किस तरीके पर मेहनत करूँ कि उनकी वो चीज़ ख़त्म हो जाए, क्योंकि ये चीज़ सिराय कर जाती है। तो मेडिकल के जरिए, दुआओं के जरिए, फिक्र के जरिए, तरगीब के जरिए और अपने अच्छे अखलाक के जरिए मैं उनके सामने उसके नुकसान को बयान करूँ। इसके नुकसान देखो, फजाइल का दिन सिखाना है और नुकसान का दिन भी सीखना है। करूँगे तो क्या मिलेगा, न करने पर क्या होगा, ये हमारे सामने जब तक फजाइल का इलम नहीं होगा हम उम्मत के सामने खूबियाँ बयान नहीं कर सकते। इसे हमारे माशरे में हम हर हर चीज़ को देखें कि मैं जहाँ नमाज पढ़ाता हूँ, देखो तबका का दिन की बात समझा रही, मदरसा का मजबूत है कि उलमा की दूसरी जिम्मेदारी तबका को दीन देना। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम सफर में हैं, सूरज ग्रहण हो गया, सहाबा साथ में है, तो आपने फरमाया पता है आपको सूरज ग्रहण क्यों हुआ, कि सूरज ग्रहण अल्लाह की निशानी है, चाँद और सूरज दोनों अल्लाह तबारक व तआला की निशानी है और सूरज ग्रहण अल्लाह के हुक्म से होता है। उस वक्त का अकीदा ये था कि किसी बड़ी हस्ती के पैदा होने पर या किसी बड़ी हस्ती के मरने पर सूरज ग्रहण होता है, और खुदा करना ऐसा हुआ तो उसी दिन आपके बेटे इब्राहिम का इंतकाल हो गया, अल्लाह के नबी के बेटे का। तो आपने इस अकीदे की इसलाह फरमाई कि किसी के पैदा होने पर सूरज ग्रहण नहीं होता और किसी की मौत पर सूरज ग्रहण नहीं होता, बल्कि सूरज जो ग्रहण होता है वो अल्लाह के हुक्म से होता है। तो मौका महल से उम्मत के सामने दीन को पेश करना, ये कब होगा, जब उस लाइन के हम किताबों का मुताला करें, उस लाइन की किताबें हम खरीदें, बच्चों को नुकसान उनके बता दें, अल्लाह के रास्ते में उन पर मेहनत करके उनको भेजें, तरह तरह की शक्लें उनको दीन पर लाने की है, यह हमारी जिम्मेदारी है। अमीर मुआविया बहुत बड़े सहाबी हैं, कातिब वही थे, मदीना मुनव्वरा में अपने सिपाहियों के साथ मदीना मुनव्वरा में दाखिल, बुखारी शरीफ में जा रहे थे, तो रास्ते में एक मसनूई चोटी देखी, ये छारोड़ी में दाखिल होते हैं ना, तो वो
वो सर्दी की बोतलें आपको मिलती है रास्ते में, आपको किनारों पर मिलेगी, आपको इधर उधर मिलती है, अब तो कम हो गई, पहले बहुत दिखती थी। तो वहाँ एक छोटी देखी मस्तूई छोटी मदीने में, अभी तो माविया के ज़माने में, सुम्मत लदीन यलून हम का ज़माना है, और चोटी देखी उनके सिपाही ने चोटी पकड़ी मस्तूई चोटी और मेरे माविया के हाथ में दी। जुमा का मौका आया, जुमा का खुतबा दिया और पहला जुमला का अई नलमा हुकुम, तुम्हारे उलमा कहाँ है, तुम्हारे उलमा कहाँ है, कि उलमा की बेफिक्री का ये नतीजा है, एक नई चीज़ मदीने में आ चुकी है कि मदीने की लड़कियाँ मस्तूई चोटी पहनना शुरू कर ली है, मस्तूई चोटी लगाना। फ़ौरन वहाँ के उलमा को ताबीन को बेदार किया कि आप पूरे माशरे पर आप नज़र रखें कि माशरे में कौन से गुना, और देखो हदीस शमाइल तिर्मिज़ी में लिखा है कि आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की नज़र पूरे माशरे पर मजबूत होती थी। आप देखते थे अगर कोई चीज़ अच्छी होती है ना तो आप उसको सराहते, उसकी तरगीब देते। अगर आप देखते कोई चीज़ माशरे में बुरी हो रही है तो आप उसकी नफरत दिला दें और उसको दूर करने के अल्लाह के नबी हमातन कोशिश करते। जब तक वो चीज़ दूर न होती अल्लाह के नबी बेफिक्र नहीं होते। इसे आपके बारे में सिफात में लिखा है दाइमुल फिक्र मुतवासिल अहज़ान, आप हमेशा फिक्रमंद होते थे और आप हमेशा उम्मत के बारे में गमगीन होते थे। इसे हमारे उलमा चौकन्ना बन के ज़िंदगी गुजारे। ये उलमा किराम का हल्का सनीचर को लगता है, इस हल्के में हम सारी के सारी चीज़ें सोचें कि अभी एक तो वक्त लगाना है, जब उनमें जब तक आप उनको तीन दिन की जमातों में ले जाओगे तलबा को, हमारे मुफ्ती साहब एक बार कह रहे थे इस्लाम माशरा में, मैं एक बार जमात लेकर गया अलबुरूज की, बिल्कुल नए नए नौजवान यंग छोकरे, तो इस वक्त तो वो शुरू से भी वो चलती है गेम कौन सी, यहाँ तो घर घर में जिंदा है वो पबजी, उस वक्त शुरू शुरू था, हमको तो नाम भी नहीं आता था। और जब उन्होंने जब इस्लाम माशरा के जोर में बात फरमाई मौलाना मुफ्ती साहब ने, तो लोगों ने कहा क्या है पबजी, किसी को नाम भी नहीं था। उस वक्त इन बच्चों ने कहा कि ये पबजी गेम हमारे माशरे में सिराज कर चुकी है, आप जब उनको जमात में लेकर जाओगे तो बच्चे आपसे मारूस हो जाएंगे। माना बच्चे उलमा से दूर रहते हैं, हम गुनहगार हैं, हम तो गुनहगार हैं, तो गुनहगार इंसान अल्लाह वालों के पास जाने से डरता है, उसको लगता है कि मैं क्या जाऊँ, मैं तो गुनहगार हूँ, जिंदगी कपड़े बेकार, आप उनको अल्लाह के रास्ते में ले जाऊंगे, उनके साथ खाना खाऊंगे, उनको मुलाकातों में साथ में ले जाऊंगे, ताली में ले जाऊंगे ना, तो बच्चे खुलेंगे। और माशरे में जो जो हो रहा है वो हम नहीं जानते, ये हमारा नौजवान सब कुछ जानता है कि हमारी गली गली में क्या हो रहा है, ये सारी बुराइयां आपको बताएंगे। वो तौबा करेगा और वो करेगा कि मैं किस तरीके पर उन दोस्तों को मौलाना के पास लाऊं ताकि मौलाना उन तमाम दोस्तों के सामने इस लाइन की बातें करें। ये हमारा भरे वीरोचन नगर का हल्का नमूना बने। आप जानते हैं कितनी जमात अल्लाह करने में चार दिनों की निकलती है, चिल्ले की निकल, अल्हम्दुलिल्लाह निकल रही है, हल्का बड़ा मजबूत है। लेकिन हम सोचें कि दावत का मकसद क्या है, कि दावत का मकसद जिंदगियों में दीन आना है, हमारे जवानों के सर पर टोपी आवे। अब हमारे जवान गलों में गले में हाथ भी, जैसे हम छारूर में आए ना तो एक जवान को देखा यहाँ भी कंगन यहाँ भी कंगन, गले में सोने की चैन, मुलाकात की भाई खैरियत है, पूछा तेरा नाम क्या, कि मेरा नाम मोहसिन है, तो उसके सामने बात की कि बेटा इस तरीके पर और नमाज का वक्त हो चुका है। एक एक नौजवान हमारे सामने होना चाहिए कि गले में हार गए तो यह ईमान वाला के हार पहन सकता है। और बहुत सारे चोटियाँ अब तो औरतों की मुशावत हमारे जवान लड़के कर रहे हैं, कितनी बड़ी वाइद है, अलामत क़यामत में शुमार किया है कि जब मर्द औरतों की मुशावत करें और औरतें मर्दों की मुशावत करें। हमारे साथी कह रहे थे कि मैं भी दिल्ली जा रहा था तो बस में बहुत सारी भीड़ थी, तो मेरे सामने देखा एक बहुत बड़े लंबे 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 बाल वाला कोई इंसान खड़ा था और औरत जैसे कपड़े पहने हुए थे। मैंने कहा भाई मैडम थोड़े हटो मुझे आगे जाना है, तो यूं करके पीछे देखा तो मर्द था, तो कहा तुमने मुझे मैडम कहा, कि भाई तुमने बाल इस तरीके पर चोटी बनाए थे, मुझे क्या मालूम कि तुम मर्द हो कि औरत हो, कि अब ये पीछे उसको मैडम कह रहा है। ये हाल हम देखे हमारे माशरे में कि अब लड़कियाँ छोटे छोटे बाल लग रही है और लड़के बड़े बड़े बाल लग रहे हैं, लड़कियाँ लड़कों के लिबास कर रहे हैं और लड़के लिबास, लेकिन इसी वक्त हम ये बात कर सकते हैं जब हम खुद इसके पाबंद बने, अपने घर के माशरे को नमूना बना रहे। इसलिए मौना जैसा इसे मौना अली नबी फरमा करते थे कि लोग तबलीग कुरान और हदीस से बाद में समझेंगे, लोग सबसे पहले हमारे घरों से तबलीग समझेंगे, हमारा घर का माशरा हमारी घरेलू जिंदगी देखेंगे। इससे आप सहाबा की ज़िंदगी पर नज़र दौड़ाएंगे तो सहाबा की ज़िंदगी में आपको बड़े बड़े सबक मिलेंगे। एक सहाबी फरमाते हज़रत उमर खत्ताब के घर के आगे से मैं गुजरा दोपहर के वक्त, अमीर मोमिनीन उमर खत्ताब कितने बड़े सहाबी, मेरे नबी ने फरमाया अबू बकर तुम्हारी मिसाल तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह है, उमर तुम्हारी मिसाल तो नूह अलैहिस्सलाम की तरह है, अबू बकर तुम्हारी मिसाल ईसा अलैहिस्सलाम की तरह है, और उमर तुम्हारी मिसाल तो मूसा अलैहिस्सलाम की तरह है। इतने बड़े सहाबी उमर जिनकी खिलाफत में बड़े बड़े काम हुए हैं,
उनके घर के आगे से नौजवान सहाबी गुजरे, एक दो घंटे के बाद सहाबी जब वहां से वापस हुए तो देखा हजरत उमर बाहर बैठे हैं। कबल मोमिनीन आप बाहर क्यों बैठे हैं, बाहर तो बहुत तेज धूप हो रही है, आप घर के अंदर क्या आप किसी की तलाश में खड़े हैं? फरमाया नहीं नहीं असल में बात है कि मेरी बच्ची हजरत हफ्सा जो उम्मुल मोमिनीन है अल्लाह के नबी की ज़ौजा मुहतरमा है वो घर पर आई हुई है और मेरी बीवी घर पर मौजूद नहीं है, मैं नहीं चाहता कि मैं और मेरी बेटी दोनों अकेले घर में रहे। ये कमाल एहतियात कमाल तकवा की अलामत है, जब उसकी माँ घर पर मौजूद नहीं है तो जवान बेटी के साथ मैं घर में तख्लिया नहीं कर सकता, अकेला रह नहीं सकता, ये जिंदगी में तकवा था। इसकी वजह थी हजरत उमर की जिंदगी पर बहुत बड़ा असर था कि जब अल्लाह के नबी का जमाना खत्म हो गया, खिलाफत फारूकी में तो कैसर किसरा जेरो जबर हो गए, अल्लाह ने चारों तरफ अल्लाह ने मालो दौलत की फरावानी कर दी और मस्जिद नबवी में कैसर किसरा के ढेर लगे, नहीं लगा उमर ने अपनी जिंदगी की सीरत को नहीं बदला। वही एक महीने में एक बार गोश्त खाना, वही मोटे कपड़े पहनना, बगैर छने हुए रोटी के आटे खाना, सहाबा किराम उनकी जिंदगी को देखकर रोते थे। फिर सहाबा ने मशवरा करके कहा है कि भाई हजरत उमर को कहो कि भाई अल्लाह के नबी का जमाना फकरों का जमाना था, हजरत सिद्दीक अकबर का जमाना फकर का जमाना था, हजरत उमर तुम्हारे जमाने में तो अल्लाह ने फुतुहात का दौर है, मालो दौलत की रेल पे रहे, सहाबा अच्छे अच्छे कपड़े पहनते, अच्छे अच्छे मकान बना रहे हैं, आप अपनी जिंदगी के तर्ज को क्यों नहीं बदलते? लेकिन जाकर कहे कौन? हजरत उमर को जाकर, आदमी जितना मुत्तकी होता है लोग उनके पास जाते हुए तकवे का असर पड़ता है, तकवा ये तो बुनियादी असासी चीज होती है। तो सहाबा ने कहा मशवरा करो कौन बात करे, हजरत ने फरमाया तुम कितनी भी बात करो अभी मोमिन अपनी बात को कबूल नहीं करेंगे, अपनी बात को कबूल ये बात को कबूल नहीं करेंगे। कहाँ? हजरत हफ्सा और हजरत आयशा को बुलाकर कहो ये अल्लाह के नबी की बेगमात हैं, उनकी बात कबूल करें, एक तो उनकी बेटी है। इन दोनों बुलाकर सहाबा इकराम ने बात फरमाई, हजरत आयशा ने हजरत उमर फारूक को बुलाया, अमीर मोमिनीन आए, आयशा ने फरमाया मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ, आप नाराज न होना, बताओ क्या बात है? तो फरमाया अमीर मोमिनीन अल्लाह के नबी के ज़माने में बहुत फ़ख्र का हालत था हुजूर का, आप फ़ख्र की हालत में दुनिया से चले गए, मेरे अब्बा के ज़माने में फ़ख्र था, लोगों के घरों में कुछ नहीं था, इस हालत में चले गए, आपके ज़माने में अल्लाह ने कैसर किसरा को पता किया है, मालो दौलत के रेल पे रहे, सोने चांदी के रेल पे रहे, आप थोड़ा अपने तर्ज ज़िंदगी को बदले। आयशा ने फरमाया क्या बदलना है, अच्छे कपड़े पहने, आप गोश्त खावे, आप 14-14 53 वाले कपड़े पहने, अपनी ज़िंदगी को बदले। फरमाया तुमको किसने भेजा है, तुमको मेरे पास किसने भेजा है, अगर मुझे पता चले तो मैं उनके चेहरों को मार मार के लाल कर दूँ। अरे आयशा ने फरमाया पहले हाँ या ना कहो, बाद में उनके नाम बताएंगे, और साहबा ने कहा था हमारा नाम मत बताना। फिर इस वक्त हजरत उमर एकदम अपना चेहरे को बदल के फरमाया कि आयशा तो एक तरफ हो जा, अपनी बेटी हफ्सा को बुलाकर जो जो बातें आप जानते हैं, अपनी बेटी हफ्सा को बुलाकर कहा हफ्सा तुझे पता है तो अल्लाह के नबी की बीवी है और घर वाले ही घर के इंसान की जिंदगी जानते हैं, तुझे पता है कभी नबी के दस्तरखान पर कभी दो वक्त का खाना जमा नहीं हुआ। अब्बा जी बिल्कुल सही बात है, तुझे वो दिन भी याद है कि हुजूर के बाद एक ही जोड़ा कपड़ा होता था और आप इसी एक जोड़ी कपड़े में आप नमाज पढ़ाने के लिए आते थे, और एक बार तो ऐसा हुआ आप अपना कपड़ा कभी अपनी बेगम के पास आपने नहीं धुलवाया, आप अपना कपड़ा खुद धोते थे। एक बार हजरत बिलाल आ गए, कपड़ा अभी भीगा था, तो बिलाल ने कहा हुजूर नमाज का वक्त हो चुका है, आपने कहा बिलाल मेरे पास पहनने के लिए कपड़े नहीं है, तो नमाज लेट हो गई और आपने जब कपड़ा थोड़ा सा सूखा तो आपने वही कपड़े में नमाज पढ़ाई। हफ्सा तुझे याद है? अब्बा जी मुझे बिल्कुल याद है कि बेटा हफ्सा एक वो दिन भी आया कि तेरे अब्बा के अल्लाह के नबी के पास तो एक जोड़ी कपड़ा भी नहीं था और एक अंसारी औरत ने एक चादर हदिये में दी, आप इसी चादर को गांठ लगाकर आप मस्जिद में नमाज पढ़ाने के लिए आए। अब्बा जी मुझे बिल्कुल याद है कि बेटा हफ्सा अल्लाह के नबी ने हमेशा गुलाम बन के खाना खाया है, एक बार तूने मेज लगाई मेड टेबल के साथ टेबल लगा दिया और तूने मेज पर खाना रखा तो आपने कहा हफ्सा मेज को हटा दो और आपने गुलाम की तरह खाना खाया, फिर फरमाया मैं तो गुलाम की तरह खाना खाऊंगा। तब बेटा हफ्सा से वो दिन भी याद है कि जब तूने एक बार टाट का बिस्तर हुजूर का था, तूने दोहरी की जगह पर चोहरा करके सुनाया ताकि अल्लाह के नबी को अच्छी नींद आ जावे, तो आप पूरी रात सोने के बाद फरमाया हफ्सा क्या तुमने टाट को बदल दिया बिस्तर को? क्या बिस्तर को नहीं बदला बल्कि मैंने दोहरी की जगह पर चोहरा कर दिया ताकि थोड़ी आपको सुकून मिल जावे। कहा हफ्सा जैसा था वैसा मेरा बिस्तर दोबारा कर दो, मैं रातों को अल्लाह के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ता हूँ
और चौरा बिस्तर होने की बुनियाद पर बिस्तर की नरमी ने मुझे जरा उठने में रुकावट महसूस कर ली। ये सारे के सारे वाक्य सुना कर उमर बहुत देर तक रोते रहे। फिर कहा हमसे आयशा, इन तमाम साहब इकराम को जाकर ये बात बता दो, अल्लाह ने जब हमको हालात में रखा ना तो हमने हालात में सब्र करके इम्तिहान में कामयाब हुए। अल्लाह ने नियामतों का दरवाजा खोला है तो नियामतों के दरवाजे खुलने के बाद इम्तिहान में कामयाब होना बहुत मुश्किल है। फिर बात फरमाई, तीन दोस्त थे, तीनों की एक डगर थी और तीनों की एक मंजिल थी, और वो अपनी मंजिल पर चलता, अपनी डगर पर चलता चलता अपनी मंजिल पर पहुंच गया और वो अल्लाह के नबी थे। फिर मेरे दोस्त अबू बकर थे, उसी नहज पर चले और अल्लाह के प्यारे हो गए, और वो अबू बकर सिद्दीक है और मैं हूँ। अल्लाह ने मेरे जमाने में मालो दौलत के लिए दिल की है, लेकिन मैं उनका साथ उनके नहज को छोड़ नहीं सकता, नहीं छोड़ सकता। मैं इसी तरह चलूंगा, अगर मैंने अपनी जिंदगी को बदला, शरीय के बाद जवाब था, लेकिन अपनी जिंदगी को अगर मैं बदल दूंगा, जिंदगी को बदल दूंगा, तो मैं अल्लाह के नबी के साथ नहीं पहुंच सकता। आपको पता है कितनी जिंदगी गुजारने के बाद ही अल्लाह के नबी के पास पहलू में सोने का उमर को मौका मिला है। और आज मस्जिद में दाखिल हुए ना तो दाई तरफ अबू बकर थे, बाई तरफ हमारे फारूक ने फरमाया हम जन्नत में इसी तरीके में दुरुस्त साथ में दाखिल होंगे और दुरुस्त साथ में कब्र से उठेंगे। तो भाई हमारी जिंदगी में ये चीजें होनी चाहिए, मेरे अंदर भी आपके अंदर भी, इंशाल्लाह हमारी थोड़ी कुर्बानी उम्मत में रंग लाएगी। इसे सिर्फ नमाज पढ़ना और पढ़ाना ये बहुत बड़ी काम है, बहुत बड़ा काम है, लेकिन अल्लाह के नबी बदर में भी थे, मस्जिद के इमाम भी थे, अल्लाह के नबी उहद में भी थे, मस्जिद के इमाम भी थे, अल्लाह के नबी मुस्तलिक में थे, मस्जिद के इमाम भी थे, अल्लाह के नबी अक्सर गज़वों में आपने 25 अस्फार फरमाए और आपकी मौजूदगी में 150 सहाबा की जमात रवाना फरमाई। आप मस्जिद के इमाम होने के बावजूद आपने हर जगह पर तकाजे पूरे किए, तकाजे पूरे किए, और आपने फरमाया मुझे गरीब सहाबा का खतरा होता है, वरना मेरे दिल की तमन्ना होती है हर गज़वे में जाऊँ, जब मैं जाता हूँ तो तमाम के तमाम सहाबा इकरा मुझे देख कर जाने का इंतजार हो जाते हैं, लेकिन उनके घर घर के फकर फाका इतने हैं कि वो घरों के अंदर अपने औरतों को खिला भी नहीं सकते। इसलिए हम अल्लाह के नबी को सहाबा की ज़िंदगी को नमूना बनाकर अजीमत पर अमल करने वाले बने, क्या बने, अजीमत पर अमल करने वाले बनेंगे तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने माशरे पर नज़र रखें। देखो माशाल्लाह हमारे अहमदाबाद शहर में सरकेत में हमेशा उलमा इकराम का इसलिए माशरे का जोड़ होता है, दावत के उलमा के लिए जमा होते हैं, रोज़ाना नई नई बातें सोचते हैं कि किस तरीके पर ये सारी की सारी बुराई आ रही है। इसलिए मेरा इदरीस साहब कांदलवी ने एक बात लिखे मालूम कुरान में, इस ज़माने में उलमा इकराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में से एक मौजज़ा है। मौजज़ा कि जहाँ भी बस्ती में बातिल आएगा, बातिल तो बातिल की सिक्योरिटी उलमा है, बातिल को ख़त्म करने वाले और बातिल को दूर करने वाले उलमा की जमात है। कि उलमा देखो ये दावत के साथी तो अपने 6 नंबर के उसूल में काम करेंगे और ये उनका नहज है, करना ज़रूरी है। हम दावत की मुबारक मेहनत को 6 नंबर के दायरे में काम करें, लेकिन दावत की मुबारक मेहनत के साथ साथ हमारी नज़र अपनी ज़िंदगी पर भी हो, अपने घरेलू ज़िंदगी पर भी हो। हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा चलना, मुफ्ती खानपुर ऐसा फरमाते हैं हमारे उलमा दुकानों पर न बैठे कि चाय की दुकान पर बैठ गए, बीड़ी की दुकान पर बैठ गए, उससे उलमा का वक़ार बर्बाद हो जाता है। कीबर अलग है, वक़ार अलग है। उलमा का वक़ार, उलमा का वक़ार के उलमा चले तो लोग खड़े हो जाएंगे, हमें लोगों को खड़ा नहीं करना। जैसे हमारे मौलाना साहब काको सिदामत बरकत बाबा फरमाते थे कि तुम्हें चौपा पर दिन बैठा, मोचा पर दिन बैठा चौपा पर, है ना, तुम्हें बैठा ना कोई साथी हरी जो मौलाना को देखकर थोड़ा हिल गया, समझो उसके दिल में थोड़ी सी कदर है, अगर वो नहीं हिला तो समझ जाओ उसके दिल से तुम्हारी कदर खत्म हो चुकी है। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने वक़ार को बाकी रखें। उलमा में हमारा लिबास, हमारे सर के बाल, हमारी ज़िंदगी मेरे भाई बिल्कुल सादा हो। मेरे नबी ने अपनी ज़िंदगी को सादा बनाया, और देखो दावत की इब्तिदा नागवारियों से होती है और दावत की इंतहा कामयाबी से होती है। जब हमारी ज़िंदगी नागवारियों के साथ गुजरे, अल्लाह आखिरत में बदला देगा। जब आप फरमाया करते थे सारी ज़िंदगी का निचोड़ बताया है अपनी दुनिया से जाने के पहले, फरमाया हमने खैर का खैर भी नागवारियों के अंदर ही पाया, खैर का खैर भी, सब्र से ज़िंदगी गुजारे, उलझे नहीं, उलमा उलझते नहीं है। आप देखो कुरान करीम में 19वें पारे में सूरह फुरकान में जो 17 अल्लाह के नेक बंदों के सिफात बताए गए, वइबादुर रहमान अल्लज़ीन यमशून अलल अर्दि हौना वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما। अब इनको पढ़े इंशाअल्लाह पता होगा अल्लाह के नेक बंदों के सिफात। फिर आखिर में सिफत बताई कि उलमा इकराम जब किसी की बात को सुनते हैं ना तो खाली यूं करके सुनते नहीं हैं, बल्कि बात की तहकीक करते हैं कि बात कहाँ तक सही है, कहाँ तक गलत है,
حدیث متواتر ہے، حدیث حسن ہے، حدیث ضعیف ہے، حدیث موضوع ہے، کہ علماء یوں کر کے خالی اپنے سر کو نیچا نہیں کرتے، بلکہ علماء کا مزاج تحقیق آنا مزاج ہونا چاہیے، ہر بات کو سننے کے بعد اس بات کو دیکھیں قرآن و حدیث کے مطابق ہے کہ نہیں مطابق. یہ سارے کے سارے نیک بندوں کی صفات بیان کیے ہیں. اسے بھائیو ہماری ذمہ داری ہمارے علماء آپس میں اتحاد سے رہے. دیکھو ابھی ہمارے مفتی صاحب کہتے ہیں کہ سورہ یوسف کی تفسیر پر شروع ہوئی تو اس میں حسد کے بارے میں مولانا ذوالفقار صاحب نے بہت باتیں کھولی ہیں. اور آپ کو پتہ حسد کس میں ہوتا ہے؟ اہل علم میں زیادہ ہوتا ہے. اس لیے ہم کسی کی ترقی سے، اسے بہت بڑے عالم حافظ ابن حجر اسقلانی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، اگر ہم کسی بستی میں دین کا کام کر رہے ہیں اور ہماری بستی میں کوئی نیا انسان ہم سے بڑا آ گیا، ہم ان کو آگے بڑھانا، ان کو آگے چلانا اور اس کے تابع ہو کر رہنا ایک کام کا سب سے بڑا اخلاص ہے. اور ہمارے حضرت فرما کرتے تھے کہ مخلص کی نشانی کیا ہے؟ کہ مخلص کی نشانی یہ ہے کہ مخلص جس طرح اپنے گناہوں کو چھپا رہا ہے، اس طرح اپنی قربانیوں کو چھپا رہے، اپنی خوبیوں کو چھپا رہے، اس طرح ہم اپنے گناہوں کو چھپاتے رہے. ہمارے علماء کی جماعت بڑے متحد رہے، ہمارے علماء عوام کے سامنے علماء کی برائی کبھی نہ کرے، اس کا خیال کرے. یہ ہماری میری عادت ہے کہ کوئی عوام دو تین دعوت کے ساتھ ہمیں مل گئے اور کسی عالم کی بات نکل گئے، یار وہ تو ایسے ایسے نہیں، اگر وہ کوئی بات کرے تو ان کو سمجھاوے. اس لیے کہ ہمارے پاس علم کی صفت ہے بالکل میٹھے انداز میں کہ بھائی دیکھو، ہمارا عمر صاحب فارم پوری فرمایا کرتے تھے قرآن کریم دو طرح کا قرآن ہوتا ہے، ایک قرآن غلط پریس سے چھپا ہو ادھر کے ادھر سفے ہو تو ہمارا کام ہے، ایک قرآن اچھے پریس سے چھپا ہو، ترتیب سے چھپا ہو تو ہم قرآن کریم دونوں قرآن کریم کی قدر کریں گے، لیکن عمل کس پر کریں گے؟ جو قرآن کریم صحیح ترتیب سے چھپا گئے. ہم ان علماء کی باتوں کو مانیں جو علماء آپ کے سامنے قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، لیکن تعظیم کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. ہمارا علماء کی بیانی تو سوئے خاتمے کا اندیشہ ہے، یوں کر کے ان کو سمجھانے کی کوشش کریں اور ہمارے علماء ہر ایک کے درجات کو باقی رکھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کی ایسی تربیت فرمائی تھی. دیکھو ہو جاتا ہے، مقتدی ہوتے ہیں. معاذ بن جبل کی عادت تھی ہمیشہ پورا دن حضور کے پاس رہتے تھے، لیکن عشاء اور فجر کی نماز اپنے محلے کی مسجد میں پڑھاتے تھے. آپ تھوڑا ایک دن لیٹ ہو گئے نماز میں، امامت میں لیٹ ہو گئے، کون؟ مدینے کے بڑے عالم معاذ بن جبل، جن کے اتنے بڑے فضائل ہیں، نماز میں لیٹ ہو گئے. اور جب لیٹ ہونے کے بعد جب نماز پڑھائی تو لمبی پڑھائی. کیا پڑھائی؟ بہت لمبی نماز، بخاری شریف میں ہے. لمبی نماز پڑھا دی تو ایک صحابی نے دیکھا، بہت بیچارے مزدور صحابی تھے، انصاری تھے، کھیتی باڑی کرنے والے، مزدوری کرنے والے، تو بہت لمبی نماز ہو رہی ہے، تو نماز توڑ دی اور الگ سے نماز پڑھ لی. الگ سے نماز پڑھ کے گھر پر چلے گئے. معاذ بن جبل نے سلام دینے کے بعد کہا بھی کوئی بھاگا تھا؟ کہا وہ ایک انسان بھاگا تھا، نماز توڑ کے اس سے الگ سے نماز پڑھی. تو اگر معاذ بن جبل کی زبان سے نکل گیا، یہ تو منافق لگتا ہے، بات تو کہہ دی. کسی نے جا کر اس آدمی کو یہ بات سنا دی کہ معاذ بن جبل نے آپ کو منافق کہا ہے، میں حضور کے پاس جا کے شکایت کروں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم کو جا کے شکایت کی اللہ کے نبی، معاذ بن جبل لیٹ آئے امامت کرنے اور آنے کے بعد بھی نماز بہت لمبی پڑھائی. وہ تو عالم کے فارغ ہوتے ہیں، وہ تو مزدور ہو، 24 گھنٹے مزدوری کرتا ہوں، کھیتی باڑی مدینے میں کرتا ہوں، میں بہت تھکا ہوا تھا. اللہ کے نبی تمہیں نماز الگ سے پڑھی، توڑ دی اور نماز الگ سے پڑھ کے گھر پر چلا گیا، لیکن میرے بارے میں منافق کہا. آپ نے کہا معاذ بن جبل کو جلدی بلاؤ. اور آپ نے کہا افتان انت معاذ، معاذ کیا تم فتنہ کرتے ہو اور تم اس طرح کی بات کرتے ہو؟ اس طریقے پر معاذ بن جبل کو حضور نے ڈانٹا ہے. معاذ پیچھے بوڑھے بھی ہوتے ہیں، پیچھے مزدور بھی ہوتے ہیں. مستون قرآن تو ٹھیک ہے، علماء نے کہا کہ مستون قرآن سے بھی زیادہ انہوں نے قرآن پڑھا رہی تھی، اور چونکہ صحابہ تھکے ہوئے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کی تربیت فرمائی. اور پیچھے کے مقتدی بھی اس طرح کی باتیں ہوتی، اس زمانے کے اندر بھی ہوتی. اس لیے ہم گھبرا بھی نہیں، ہماری 24 گھنٹے کی زندگی صبر والی ہو. میرے نبی مال غنیمت کو تقسیم فرما رہے، مال غنیمت کو تقسیم فرماتے. ایک انسان ایک اللہ کے نبی، آج کے مال غنیمت میں آپ نے انصاف سے کام نہیں لیا. آپ نے کہا بھائی تو کیسی بات کرتا ہے؟ اللہ نے مجھ پر اعتماد کر کے مجھ پر وحی اتاری، میں نے اللہ کے امانت کو امت تک پہنچایا، اگر میں انصاف نہیں کروں گا تو کون انصاف کروں گا؟ حق کیا بنتا ہے؟ حق کیا بنتا تھا؟ نبی کی گستاخی کی ہے اس کو قتل کر دیا جائے. خالد بن ولید نے فوراً کہا اللہ کے نبی آپ حکم دو، میں اس کی گردن کو اڑا دوں. آپ نے کہا نہیں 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 نہیں، میں نے اس کو فجر کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. محدثین فرماتے ہیں آپ نے اجازت کیوں نہیں دی کہ اگر وہ قتل ہوتا نا تو لوگ اللہ کے نبی سے دور ہو جاتے. دیکھو بہت ضرورت ہوتی ہے حکمت سے کام کرنا، کہ لوگوں کو قریب کرنے کی وجہ وہ لوگ دور ہو جاتے،
तो आपने कत्ल से मना फरमा दिया। ऐसी बहुत सारी बातें सीरत सहाबा में आपको मिलेगी। इसे हम हयातुस सहाबा का इनफिरादी में बहुत मुताला करें और अपनी ज़िंदगी को भाई मजबूत बनाने की कोशिश करें। जितना हो सके हम इबादात में आगे रहें। देखो मैं अपनी बात करूँ, हम सफ़े उला की पाबंदी करें। अभी तकी उस्मानी साहब कराची दारुल उलूम में उलमा का जोड़ बार बार करके उलमा किराम को अजीमत पर अमल करने की बातें फरमाते हैं, तो उलमा तुम सफ़े उला के पाबंद बन जाओ। फिर मुफ्ती अहमद साहब खानपुरी ने भी अपना अमल बताया कि मेरी आदत है कि मैं अजान के पहले 5 मिनट पहले मैं आ जाता हूँ अजान के पहले, और अपना यौमिया जितना कुरान करीम पढ़ने का मामूल है सुन्नत पढ़ के मैं पूरा मामूल पूरा कर लेता हूँ। फजर में आधे घंटे का वक्त मिलता है, जोहर में बाद जगह पर आधा घंटा, बाद जगह 20 मिनट होती है, देहात में आधा घंटे के बाद नमाज खड़ी होती है, तो मैं अपना कुरान का मामूल पूरा कर लेता हूँ। जब मुआज़ बिन जबल और मूसा अशअरी जब दोनों यमन गए ना, तो दोनों एक बार मिल गए, तो दोनों के पूछा मामला पूछे कि मुआज़ तुम कितना कुरान पढ़ते हो। मुआज़ बिन जबल ने फरमाया फतफूक हो, ऐसा कुछ जुमला है कि मैं थोड़ा थोड़ा करके 24 घंटे में एक मंजिल पूरी कर लेता हूँ। अब मुझे असली तुम क्या करते हो कि मैं रात को जल्दी सो जाता हूँ, और रात को जल्दी सोने के बाद मैं जल्दी उठ जाता हूँ, और उठने के बाद मैं कुरान करीम का मामूल पूरा करता हूँ। तो सहाबा किराम आपस में अपने मामूलात का तस्कीरा क्या करते थे ताकि थोड़ा सा क्या बढ़े, आगे बढ़े, अजीमत पर अमल करना। मौला तकी उस्मान साहब फरमाते हैं एक मरतबा कराची में बहुत खतरनाक बारिश हुई। अब बारिश होने के बाद फजर की नमाज का वक्त था, तो मेरे दिल में सोचा कि चलो घर पर नमाज पढ़ लेवे। लेकिन मेरे अब्बा मुफ्ती उस्मानी साहब फजर की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में चले गए, और आपने मस्जिद में नमाज पढ़ाई। नमाज पढ़ाने के बाद घर पर आकर पूछा तकी साहब फजर में थे नहीं, तो कहा फुकहा ने मसला लिखा है कि कसरत अमतार उजर है, कसरत अमतार उजर है, तो ज्यादा बारिश हो तो घर पर नमाज, फिकी मसला बता दिया मुफ्ती ने, कसरत अमतार उजर है कि ज्यादा बारिश हो जाए तो घर पर नमाज पढ़ सकते हैं। तो कहा तकी साहब अगर तुम ही रुख्सत पर अमल करोगे तो अजीमत पर कौन अमल करेगा, अगर आज मैं मस्जिद में न जाता तो आज फजर की नमाज जमात के साथ न होती। तकी साहब फरमाते मेरे अब्बा के जुमले ने मेरी जिंदगी को बदल दिया, इसके बाद मैं हमेशा अजीमत पर ही अमल करता हूँ। रुख्सत तो आवाम के लिए है, जब हम सफ़े उला की पाबंदी, कुरान की तलावत की पाबंदी, हम खंगाले अपने गरीबान को हमारे योमिया मामूल कुरान करीम की तलावत का कितना है, तस्बीहात का कितना है, मंजिल का कितना है, मैं कितना कुरान पढ़ता हूँ, मेरी नमाजों की पाबंदी कितनी है, मेरी रकातें कितनी हैं, तो आपको यकीन ये बात हमारे सामने आएगी कि मैं और आपको आवाम से भी पीछे हैं। फिर आवाम हमारी बात कैसे कबूल करेंगे, इसे हमारी जिम्मेदारी है। हम दावत में, इबादात में, अखलाक में, हम हर चीज़ में अपने आप को आगे लाने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह, तो मजमा हमारी बात को कबूल करेगा। और देखो मजमे को दीन पर लाने की सिर्फ दो चीज़ें हैं, एक तरगीब और एक अखलाक। तरगीब, अब तरगीब देने के लिए फजाइल का इलम चाहिए, तो हम फजाइल वाले इलम को पढ़े, फजाइल वाले इलम को ले। हज़रत इब्राहिम साहब फरमाते हैं पढ़ने पढ़ाने के साथ दावत का काम करोगे ना तो किताबें 10 गुना ज़्यादा समझ में आएंगी। पढ़ने पढ़ाने के साथ फजाइल का इल्म जब मेरे पास नहीं होगा तो उम्मत के सामने फजाइल की बात कैसे कर सकते हैं। तो तरगीब होगी फजाइल से, अखलाक हमें उम्मत से बरतना होगा, उम्मत से हमें रहना, उम्मत की गालियाँ सुनना, सब्र बताना, अखलाक बताना। हमारा सब्र उम्मत के सामने आएगा कि मौलाना कितने सब्र वाले हैं, मैं क्या नहीं बोलता हूँ नरमी कि अखलाक ही अखलाक, और अखलाक में सबसे बड़ा दखल हिल्म का है, तहम्मुल का है, सब्र का है। ये अखलाक की सबसे बड़ी बड़ी खूबियाँ होती हैं, ये इसी के जरिए उम्मत क्या आएगी, दीन पर आएगी। इसे हम सब की जिम्मेदारी माशाल्लाह कि हम इसको फिक्र के साथ देख, और हमारा ये पूरा का पूरा हल्का, देखो हम तो आलम नबी के आलम उम्मती हैं, आलम नबी के आलम उम्मती हैं, उम्मती होने के नाते हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, और अल्लाह के नबी ने इस उम्मत के उलमा पर एतमाद किया है। इसलिए आखिरी बात अल्लामा जलाल महल्ली फरमाते में सोया हुआ था और मेरे दिल में बात पैदा हुई कि अल्लाह तबारक वाला ने पहले ज़माने के नबियों को उम्रें ज़्यादा दी, मेहनत का मैदान बहुत छोड़ा दिया, किसी के 1000 बरस उम्र, किसी की इतनी उम्र, मेहनत का मैदान कितना, एक इलाका, एक शहर, एक गाँव, और उम्रें कितनी, और अल्लाह के नबियों को मेहनत का मैदान क़यामत तक का इंसान दिया है, और उम्र कितनी थी, 63 साल, और नबूवत के साल कितने, 23 साल। हक तो ये होना चाहिए था कि मेरे नबी की उम्र ज़्यादा होती क्योंकि मेहनत का दायरा ज़्यादा था, और उस ज़माने के नबियों की उम्रें कम होनी चाहिए थी। ये बात मेरे दिल में पैदा हुई, फिर अल्लाह ताला मेरे दिल में बात इल्का फरमाई कि अल्लाह तबारक व ताला को उस वक्त उस नबी के उम्मत पर अल्लाह तबारक व ताला को एतमाद नहीं था कि नबी की मेहनत को, नबी की बातों को, नबी के उलूम को आगे तक पहुँचाएंगे और नबी के उलूम को सीनों में लेंगे। अल्लाह तबारक व ताला को इस नबी के उलमा पर एतमाद था कि नबी वाला इलम, नबी वाली फिक्र उलमा ले लेंगे। अगर मेरे नबी को मुख्तसर उम्र दी है
और मुख्तसर उम्र में नबी ने मजबूती से काम कर लिया है। अभी उलमा इकराम नबी वाले काम को लेकर दुनिया में चलेंगे, इल्म के एतबार से भी, अमल के एतबार से भी, अखलाक के एतबार से भी, और हर मैदान में हमारे उलमा उम्मत को संभालेंगे। इस उम्मत पर, इस उम्मत के उलमा इकराम पर अल्लाह ताला का भी एतमाद है मेरे भाइयों, इससे हम सब की जिम्मेदारी बनती है अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त करते हुए उम्मत की ज़िंदगी को दुरुस्त करने की फिक्र करें। तो सब उससे तैयार हूँ इंशाल्लाह, इससे हमारी ये तरतीब बनावे कि जो उलमाए किराम माशाल्लाह साल लगा चुके हैं, उलमाए किराम अपनी सालाना तरतीब पर आ जाए, और जिन उलमाए किराम का अभी तक साल नहीं लगा है वो उलमाए किराम मेरी कथा के भी कल ही चले जाऊँ। हमारा काम तरतीब का है, हक में तरतीब होती है, रुकू के बाद सजदा है, सजदे के बाद कायदा है, अलहक ला इज़ाहिमुल हक, हक का टकराव हक से नहीं होता, हक में तरतीब होती है। हम तरतीब से अपने वक्त को लगाने की फिक्र करें 2023 में, 2024 में इंशाल्लाह, और छुट्टी का मसला है, मदरसे का मसला है, ये सारे के सारे मसाइल जब बात दिल पर लेते तो अल्लाह पाक क्या करते हैं, हल करते हैं। जैसे हमारे उलमाए किराम बताओ कौन कौन उलमाए किराम साल लगाने के लिए तैयार है, इरादे करें माशाल्लाह, किन किन उलमा के साल लगे हुआ आपके साथ, साल वाले उलमा अब जिन उलमा के साल बाकी है वो उलमा बताओ, काफी उलमा बाकी है, अक्सर तो मुदरिसीन हैं साल वाले जी बताइए। सारा मजमा तबलीग में नहीं जाता, बहुत बड़ा मजमा हमारे पास है जो बहुत खतरनाक रातों को खेतों में और एक मुस्तकिल बरखड़े ना मालूम क्या क्या, एक इंसान अपनी बीवी को खाना नहीं सकता लेकिन बरखड़े में केक देता है, ये हालात यहाँ के, इसलिए हम बराबर मेहनत करें और इसके बारे में हमारे उलमा कुछ सोचा भी नहीं सोचते। अभी हम तो फिलहाल 4-5 दिन पहले हम जमा हुए थे और उलमा का मुस्तकिल हम हल्के अलग अलग हल्के उलमा के कर दिए हैं, और कभी कभी उलमा जमा होते हैं वो सारे उलमा बड़े फिक्रमंद हैं, एक एक कारगुजारी सामने आते हैं, कैसे हमारे आवाम से हमारा रब तब मोहल्ले कमेटी बनाई, जहाँ जहाँ नई नई बुराई या तालाब वगैरह के मसले हैं, मियाँ बीवी के झगड़े के मसले हैं, मियाँ अलग है बीवी किसी के साथ घूम रही है, मियाँ घूम रहा है, बहुत सारे व्हाट्सएप और ब्लू फिल्में नौजवान लड़के खेल देख रहे हैं, और सबसे बड़ा खतरनाक जो ड्रग्स और जो उनकी जहरें होती हैं तो उनके माँ बाप की खेत बिक जाते हैं लेकिन वो नहीं छुप पाते। ये हमारे बच्चों की हिफाजत जिम्मेदारी हमारी है, ये नौजवान सही दिन पर आ जावे, सिर्फ हमारे उलमा इसके बारे में सोचें, देखो बहुत ज़रूरी है। आप प्रोग्राम कराओ, दावत की मेहनत अपनी जगह पर मुसल्लम है, इसके हज़ारों नतीजे हैं, लेकिन प्रोग्राम कराओ, उलमा के बयान कराओ, बयान के रास्ते के बाद इनफरादी मुलाकात करना, जहन बनना, जहाँ पता चले बच्चे को बुलाकर मोहब्बत से उसको समझाओ, उसके नुकसान वो सब खोलेगा, ये नौजवान लड़के से मुबतला है उनको अलग से जोड़ो और उनकी बुराई किसी के सामने ना बेचता उनको बयान करो, इस तरीके पर अगर हमारी मेहनत होगी इंशाल्लाह बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। क्या उसके बारे में अब्बास साहब कोई तो सोचो, ये हमारे उलमा को हमने इसीलिए जमा किए हैं कि उलमा हर प्लेटफॉर्म में आए, हर प्लेटफॉर्म में कभी कभी मस्तूरात का इस्तेमाल, एक तो दावत के उसूलों का इस्तेमाल, इसमें तो हम ईमान आमाल आखिरत औलाद की तरीके जो हमारा 3 पॉइंट है, घर की तारीफ होती है, इस पर बात करेंगे, इस्लाम मुआशरा के उनवान से मुनकरात की बात ये हम करें, इसके जोड़ करें क्या सारी की सारी मस्तूरात को जमा करें, इसमें सारे मुनकरात उसका हल क्या है, ये मुनकरात उसका हल क्या है, यह मुनका उसका हल क्या है। अभी नारोल में, दरियापुर में, अशकोरिया में और अक्सर के जोहापुर में जगह जगह पर उलमा बेदार हो गए और इसकी बड़ी फिक्र का इसका बहुत अच्छे नतीजे आए, कितने टूटे हुए मकान जुड़ गए, कितने नौजवान लड़कों ने आत्महत्या करने गए, सामने बात यह ज़िंदगी से खोबा करके अपनी ज़िंदगी को बचा लिया, बड़े बड़े फवायद गए, उलमा बड़े फिक्रमंद हैं। अगर ये हमारे उलमा की टीम एक उम्मत की तरह है, अगर ये उलमा अगर इसके बारे में फिक्र करेंगे इंशाल्लाह तो बहुत बड़ा कम, बहुत बच्चों की कश्ती किनारे लग जाएगी। इसके बारे में सोचे सब हमारे उलमा, क्या बोल रहा हूँ साहब, सही है ना, इसके बारे में हमारे उलमा सब बैठकर सोचे, सरी करके इसके बारे में थोड़ा हल्का लंबा करके इसके बारे में पॉइंट लिखे, सब साथ में काम नहीं होगा, एक एक पॉइंट पर काम होगा, एक एक पॉइंट पर। अब आसान एक तो है ईशा के बाद हमारे उलमा के पास वक्त हो तो बड़ों का हल्का लगा कर चालू कर दो, तो मदरसा 5 नौजवान 10 नौजवान जब बस 15 मिनट उनको कुरान पढ़ तो उनका वक्त जो बायकों पर हत्या पर खेतों में लगता है उनका वक्त कुरान की तारीफ पर लग जाए, शुरू करो उसकी कारगुजारी बच्चे को, कहाँ का बड़ा बड़ों का मदरसा चालू हुआ, बड़ों का मदरसा 5 बच्चे आ गए उनको पढ़ा लिया और उनको थोड़ा सिखा लिया सूर्य नाश वगैरह मोहब्बत के साथ, बहुत सी जगहों पर 10 के हल्के 15 बैठते हैं, यूँ करके हमारे उलमा शुरू करें इंशाल्लाह। देखो देहातों में जल्दी कंट्रोल होगा, एक ही बिरादरी के लोग होते हैं और एक ही मस्जिद के ताबे होते हैं,
جب شہروں میں قابو ہے تو دیہاتوں میں تو آرام سے قابو ہوگا، اس کی فکر کریں ٹھیک ہے. اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک الخیر کلہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہم انا نسألک العفو والعافیہ والمعافاة الدائمة فی الدین والدنیا والآخرہ. اللهم إنا نسألك من الخير كل عاجله وآجله ما علمنا منها وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كل عاجله وآجله ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شغلنا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع ودعاء لا يستجاب له. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاء. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.